दोस्तों, कबूतर पूरी दुनिया में पाया जाने वाला पक्षी है। दुनिया भर में कबूतर की 300 से अधिक प्रजातियां पाई जाती है। इस पक्षी का वैज्ञानिक नाम कोलुम्बा लिविया है। पुराने जमाने में कबूतर का इस्तेमाल संदेश भेजने के लिए किया जाता था। ये पक्षी झुंड में रहना पसंद करते हैं। कबूतर के समूह को फ्लॉक कहते हैं। कबूतर को शांति का प्रतीक माना जाता है। दुनिया का सबसे बड़ा कबूतर विक्टोरिया क्राउन पिजन है। फ्रिलबैक कबूतर दुनिया का सबसे सुंदर कबूतर है। दुनिया का सबसे छोटा कबूतर डायमंड डव है।